राम राम भाई, स्वागत आप सभी का हमारी एक नई वीडियो है। और अब कर रहे हैं अपन अपनी गाड़ी का कार्बोरेटर साफ। और ये थोड़ा बाहर से भी चमका लिया, हटाना हाथ, और भी अंदर से भी देखो। और अब इसके इंजन पे पेंट करना है। पेंट की बोतल रखी हुई है और फिर आइयो अब कर दिया सॉकर पे पेंट। देखो लाना है, कैसा लग रहा है, चमक रहा है बिल्कुल। और अब इसके साइलेंसर को काटने की प्रोसेस चल रही है, देखते हैं कहाँ से काटते हैं। यहाँ से काटेंगे या यहाँ से काटेंगे पहले, और साउंड नहीं आएगी तो फिर यहाँ से काट देंगे। साउंड नहीं बनेगी तो और पहले वहाँ से ही काटेंगे। घर का ग्राइंडर अपना काटने की प्रोसेस चल रही है, देखो। और थोड़ा सा ही बचा है, सब दिखाते हैं साउंड क्या आता है। देखो भाइयों, काट दिया साइलेंसर और अब इसकी साउंड सुनाएंगे आपको। और भाइयों अब इसके खोल रहे हैं, इसको साड़ी जाल को उतार के रख देंगे। हाँ खुल गया, घूम गया, खुल रहा है या घूम रहा है वैसे ही। और भाइयों खोल दिया साड़ी जाल और इसको भी खोलेंगे और फिर लोग चेक कराएंगे आपको। वहाँ पे कस दो उनके नटों को, कैसी आवाज करती है देखो लुक। और सीट फटी है, बदलवानी पड़ेगी। तो आइए इसकी बाइक की साउंड सुनाते हैं आप सभी को, देखो। तो भाइयों कैसी साउंड आ रही है कमेंट में बताइएगा। और लटरी भाई ने की है इसकी सेटिंग साउंड की। तो भाइयों अब ले आए और चाबी पाना, क्योंकि इस पे कलर करना है साइलेंसर पे। और ये थोड़ा चलाना पड़ेगा, ट्रैक्टर से निकाल के लाए थे। और इस पे ब्लैक कलर करेंगे, देखते हैं चलेगा। देखते हैं क्या लुक निकल के आती है। पानी डाल देता हूँ, ठंडा हो जाएगा, नहीं तो हाथ चल जाएगा। ये साइलेंसर को बाहर निकाल लिया था और थोड़ा धो दिया था, तो अब इसको साफ कर रहे हैं। और स्प्रे दे रही, देखते हैं क्या लुक निकल के आती है। स्प्रे कर दे इस पर वीडियो। तो भाइयों लुक चेक करो, और फिट कर दिया, देखो कैसे चमक रहा है। ये तो ब्लैक है मेरी बाइक। पहला दिया चप्पल काटते ले आओ। और भाइयों मोटरसाइकिल को तो अरिंद भाई लेके आए, तो अब उसमें आगे काम हो नहीं पाएगा, तो वो कल लेके आएगा दोपहर तक। और